दोस्तों आज मैं एक ऐसी खूबसूरत बिल्कुल कमाल का रिंगटोन के बारे में बताऊंगा, क्योंकि आपके फोन के अंदर जो रिंगटोन मिलता है ना, बिल्कुल बोरिंग सा, बिल्कुल घिसा पीटा, बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। अगर दोस्तों आप जो ना गूगल पे जाते, ऐप का नाम सर्च कीजिए होगा टोगा, जो पहला वेबसाइट मिलेगा ना, वेबसाइट के अंदर आप सर्च कर लेते ना बेस्ट रिंगटोन, जो पहला पोस्ट होगा ना उसको क्लिक करके नीचे जाकर के ऐप को डाउनलोड कर लेते ना। जैसे डाउनलोड करने के बाद इस ऐप को ओपन करेंगे ना, सच में आप यकीन नहीं करोगे, इस ऐप के अंदर जो ना ऐसा ऐसा अमेजिंग रिंगटोन मिलेगा जो आपके दोस्त देखेगा ना 100% वो काफी ज्यादा चौंक जाएगा, पगला जाएगा, आपसे जरूर पूछेगा कि भाई तूने ऐसा रिंगटोन आपने कहां से डाउनलोड किया, कहां से लगा लिया, जरा मुझे बताओ। तो इस ऐप के अंदर आप बड़ी आसानी से आप अपना जो भी रिंगटोन लगाना चाहते हैं आप यहां से रिंगटोन लगा सकते हो। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना।